टू अमेजिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों योगी नाम का ये कुत्ता एकमात्र ऐसा कुत्ता है जिसका चेहरा इंसानों की तरह दिखाई देता है। फैक्ट नंबर 2, हनी बैगर को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार दुनिया का सबसे निडर जानवर माना जाता है, जो कि बड़े से बड़े और खतरनाक जानवरों से भी नहीं डरता। ये शेर, चीते, मगरमच्छ जैसे बड़े जानवरों से भी लड़ता है, और ये जब तक लड़ता है जब तक खुद न मर जाए या सामने वाले को न मार दे। वीडियो पसंद आता है तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलिए।